ठुकराया। तब एक बेजान टेडी बियर ही उसका हमदर्द बना। रुई के उस छोटे से खिलौने में उसने रूहानी साया पाया। कड़कड़ाती ठंड में वो खिलौना ही उसकी गर्माहट था। अंधेरी रातों के खौफ में वही उसकी मुस्कुराहट था। बिना शब्दों के उस बेजान ने जीने का फलसफा सिखाया। गिरकर संभलना, अकेले लड़ना